जी मैं जिस वेले थोड़े होण मिले थोड़ा गुरु जी ने तदीदार मंगा ना मैं मान चाहुंदा ते ना मैं शान चाहुंदा ना मैं स्वर्ग ते मुक्त द्वार मंगा थोड़े शब्द दा रहे सत्कार बनिया तेतों होर ना कुछ दतार मंगा खुश होके जे खुश होके जे मिले दरबार सिंगा मैं थोड़े चरण कमलां दा प्यार मंगा थोड़े चरण कमलां दा प्यार मंगा। ओ सुनो एक दिन राजा रघु ने 101 गौ ब्राह्मण नु दान देती। थोड़ी दूर जदो गौवां लेके गया उन्हीं गौवां विचों एक गौ छुड़ा के वापस भजे आई। ब्राह्मण ने सोचिया भई ये 100 गौ मैं अपने घर छड़े आवां, ये गौ मैं कल नू आके ले जांगा राजे रघु दे इस गौवां विचों। उन्हें भजी जाती गऊ देख ली भी यहो जे सिंग है यहो जा रंग है उन्हें पछाण कर ली। वह तो चला गया अपने घर गऊआ लेके। रात बीती उधरों तो ब्राह्मण बे मैं आपकी गऊ लियाम जिहड़ी कल छड़ा के भज गई सी वह वापस आ गया। उहदे आउण तो पहले रघु राजे ने दूजे दिन 101 गऊ फिर दान करती दूजे ब्राह्मण नु। वह जिहड़ी 101 गौ दूजे दिन दान दिता ते उहनां विच वह गौ भी दान हो गई पुन हो गई जिहड़ी पहले दिन ब्राह्मण तो छड़ा के भजे आए सी। यानी दूजे दिन वह फिर पुन हो गई, एक गौ दो वारी दान हो गई। ते यह अज वाला पंडित लजाण लगे हक के 101 गौ अपने घर नो। वह कल वाले ने आके वह गौ अपनी पछाण ली ते फड़ ली, भाई ये तो गौ मेरी है, मैनू कल राजा रघु ने दान दिता सी। अज वाला ब्राह्मण कहता दिता होगा तेनू कल दान, मैनू अज दान दिता, मैं कहड़ा चोरी की है तो गौ मैनू दान होगी। दोए पंडित अड़ गए, वो तो कहे ये गौ मैं ले जानी है, दूजा कहे मैं ले जानी है। एक केस राजा रघु कोल पहुंच गया फिर महाराज गौ एक है पुन होगी दो बारी, ते ब्राह्मण अड़ गए इन्हे का की कीता जावे। राजा रघु पै गया चक्करां च, बई एक गौ दो थाई दोहां ब्राह्मणां नूं किवें खुश करां। वह कहिंदा वी रिशियो तुसीं ऐदां करो, एक जना तां इह गौ लै जाओ, एक ब्राह्मण इहदे बदले तुसीं 50 गौआं लै जाओ। वो पंडिता दे नहीं यहो नहीं जानी है मैं भी, वह दूजा कहे मैं यहो नहीं जानी है। राजा कहिंदा 101 गौ लै जाओ, एक जना यह लै जाओ। वो ब्राह्मण कहिंदे नहीं ले जानियां एहो ही नहीं जानी असी तो। जब दोवें पंडित अड़ गए राजा रघु कहिंदा पंडितो 5-7 पिंड लै लो, एक गऊ लै जो। वह आखदे बई नहीं ले जानी हठीए ब्राह्मण। हुण राजा रघु कहिंदा मैं खुश जरूर करना दोहां नूं, क्योंकि एको ही गऊ दो बारी दान होगी, फस तां मैं गया ना इहदे विच, मैं ओह हाँ भई रघु कुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए ते बचन न जाई। हुण राजा रघु जद ब्राह्मण ना खुश होए वह आखदा भी यो करो रिशियो, एक तां तुसीं इह गऊ लै लो, एक जना मेरी राणी लै लो। हुण कहिंदा राजा भी मेरे रणवास नूं चलो, जिहड़ी मर्जी राणी लै जाओ। ब्राह्मणा दे चरणां विच बादशाह खड़ के अरदास इउं करदा सी, गल पल्लू पा के राजा उतरिया तख्ती उतों, गल पल्लू पा के राजा उतरिया तख्ती उतों, ऋषियो कबूल करो मेरी अरदास है। रघु कुल रीत सदा रहूगी जहान उत्ते, रघु कुल रीत सदा रहूगी जहान उत्ते, हारंगे जबान चोना
जिन्ना चेरा स्वास है। इको गौ पन्ना होगी दूजी बारी दूसरे इको गौ पन्ना होगी दूजी बारी दूसरे रघु राजा कहिंदा मेरे उल्टी के फवाश है। रस जोगा रब मेरा ऋषि जे नाराज हो गए। रस जोगा रब मेरा ऋषि जे नाराज हो गए। चलनी पाऊगी मैनू जामा वाली खास है। ओ एक जाना कऊ ले लो दूजा कुछ और मंगो। एक जाना कऊ ले जो दूजा कुछ और मंगो। प्राणा तक दे दू जेड़ी चीज मेरे पास है। छतरी दे पुत नहीं हल दे बचन दे के। छतरी दे पुत नहीं हल दे बचन दे के। हल जे बेशक सारा जिमी ते आकाश है। ओ बाबले गऊ दे तुसी इक मेरी रानी लै लो। बादले गऊ दे तुसी इक मेरी रानी लै लो। चलो जिथे रानियां दा मेरा राण भास है। संग संग सादा मेरे स्वामी दरबारा संग। अंग संग सादा मेरे स्वामी दरबारा संग। हेर दे बराड़ा जी दा नूरी प्रकाश है। ब्राह्मण नू नाल लेके राजा राणिया दे रणवास विच पहुंच गया। ब्राह्मण नू आदा ए सत राणिया ने नाम जपण वाले जोगी इन्हां सत्तां चो तू पसंद कर लै जिहड़ी राणी तैनू चाहीदी है। ओह राणिया नाम जपण वालियां जिवें ना बिजली लश्करी हुंदी है। नाम जपण वाले दे मस्तक विच इक जोत हुंदी है। ओह राणिया जिहड़ी वल वेखे जा दूजी बन्नी झाके उदू हैरान हो जाए। चक्करां च पै गया ब्राह्मण केड़ी लजावा आ उदू उत्ते है आ उदू अगे है। सत्ता बनी वेखी जावे पर दिल टिकाणे चो हल गया। जद 10-20 मिनट अद्धा घंटा घंटा हो गया राणिया दे मस्तक वल वेखदे नूं रघु राजा कहिंदा पंडित जी इहनां विचों कोई राणी तुहानूं पसंद नहीं आई। ओ ब्राह्मण बोल उठिया कहिंदा बादशाह जी घट तो इन्हे चो कोई भी नहीं है तो सत्ते पसंद है। क्यों नहीं मैं कहिंदा भी पसंद नहीं आई कोई। राजा कहिंदे रे हुण मैं होर फस गया। इहदा मन जरूर पिछे रहेगा दान नाल संतुष्टि नहीं होनी। ओ आदा पंडित जी जे सत्ते पसंद है फिर सत्ते ले जाओ। ओ आदा हां जी ये ठीक है। ब्राह्मण कहिंदे सत्तां दे संकल्प कर लो बहुत उच्ची मंजिल है। वो राणिया भी वेख दिया ने भी रघु जी सानू दान दे रहे ने। बादशाह कहिंदा भी पवित्र आत्मा राणियो तुसी जीवन मुक्तता हो गई हो। एक तो मुक्ति होंगी है ना मरण तो बाद एक होंगी है ज्योदे ज्योदे। कबीर साहब जी कहिंदे मूए पिछो मत मिलो मुझे कबीरा राम। लोहा माटी मिल गया फिर पारश किस काम। पारश मट्टी लोहे का सोना बनाती है पर जे उन्हों जरखा जे लोहे तो मिट्टी हो जाए फिर नहीं। पारश लाई जाओ बाद विच उदो लाओ जद लोह है। जब साढ़े प्राण स्वास कैम है हुण वाहिगुरु मिले। मरण तो बाद नहीं मिलता जिन्हों मिले समय से मिले। वह राणिया नू कहिंदा तुसी मुक्त हो चुकी हो मैं थोनू सत्ता नू दान करना इस ब्राह्मण नू इहदा वचन निभायो। आदिया जी असी तां तुहानू अपना अकाल पुरख समझिए जिवें तेरी मर्जी। रघु राजे ने सत्ता का संकल्प करता। जब सत राणियां दान कीतियां ब्राह्मण लेके तुरन लगा बादशाह नू होर चिंता होगी। वह आता हुण ये गरीब ब्राह्मण दे पता नहीं कोई छपरी कोई घर घाट होवेगा या ना। ये राणियां दा पालन पोषण इन्हां दे रहन सहन भवन खान पान सेवा
ਜੇ ਇਹ ਮਜਬੂਰ ਹੋਈਆਂ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਚ ਇਹ ਵੀ ਦੋਸ਼ ਮੈਨੂੰ। ਰਾਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਐਂ ਕਰੋ, ਪਾਦਾ ਹਾਂ ਜੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਰਾਜ ਮੰਗ ਲਓ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਕਿ ਰਾਣੀਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਹੋਈ ਜਾਊ। ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ। ਰਾਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਰਾਜ ਦੇਣੇ ਆ? ਉਹ ਆਦੇ ਜੀ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਧਾ ਰਾਜ ਦੇਣੇ ਆ? ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਜੀ ਬਹੁਤ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਚਲੋ ਜੀ ਬਹੁਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ। ਰਾਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੁਰਤੀ ਫਿਰ ਵੇਲ ਹੋ ਗਈ, ਜੇ ਮੈਂ ਅੱਧਾ ਰਾਜ ਦੇਤਾ ਇਹਦਾ ਮਨ ਕਹੂਗਾ ਸਾਰਾ ਰਾਜ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਰਘੂ ਕਹਿੰਦਾ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਬਸ ਮੈਂ ਤਖ਼ਤ ਥੱਲੇ, ਤੂੰ ਆ ਜਾ ਉੱਤੇ, ਮਹਿਲ ਖਜ਼ਾਨੇ ਰਾਣੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਸਾਰਾ ਹੀ ਸਾਜ ਬਾਜ ਤੇਰਾ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਪਿਆਰ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਦਿੱਤਾ, ਚੱਕ ਚਾਬੀਆਂ ਤਖ਼ਤ ਤਾਜ ਤੇਰਾ, ਤੂੰ ਰਾਣੀਆਂ ਸੰਭਾਲ ਪੰਡਤਾਂ ਦੇਖੋ। ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਲੋਕ ਰਘੂਕੁਲ ਰੀਤ ਸਦਾ ਚੱਲੀ ਆਈ, ਬਈ ਰਾਜ ਦੀ ਗੱਦੀ ਤੇ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਸੰਕਲਪ ਦੇ ਕੇ ਰਾਜਾ ਰਘੂ ਅਜੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਆਖੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਵਾਂ, ਮੱਥੇ ਤੋਂ ਕਲੰਕ ਲੈ ਗਿਆ, ਮਾਇਆ ਤਾਂ ਧੁੰਦ ਦੇ ਬੱਦਲ ਪਰਛਾਵਾਂ, ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਭੁਲੇਖਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤਾਜ ਇਉਂ ਸਮਾਉਂਦਾ। ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਰੇਖਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਮਾਇਆ ਧੁੰਦ ਤੇ ਬੱਦਲ ਪਰਛਾਵਾਂ, ਮੱਥੇ ਤੋਂ ਕਲੰਕ ਲੈ ਗਿਆ। ਥੋੜੀ ਚਾਨਣੀ ਤੇ ਜੋਗਾਂ ਦਾ ਹਨੇਰਾ, ਅੱਗੇ ਮੰਦ ਹਾਲ ਪੰਡਤਾ, ਚੱਕ ਚਾਬੀਆਂ ਤਖ਼ਤ ਤਾਜ ਤੇਰਾ, ਰਾਣੀਆਂ ਸੰਭਾਲ ਪੰਡਤਾ। ਹੋ ਜੇ ਪੰਡਿਤ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਕਾਰੀ ਹੁੰਦਾ, ਲਾਣਤ ਸੀ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਹੋ ਕਾਲਾ, ਮੁੱਖ ਕਿਵੇਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦਾ, ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਠੇਰੀ ਸਾਰ ਦੀ। ਓਡੀ ਕਾਲੀ ਰਾਤ ਹੋ ਗਿਆ ਸਵੇਰਾ, ਓਡੀ ਕਾਲੀ ਰਾਤ ਹੋ ਗਿਆ ਸਵੇਰਾ, ਖੁਸ਼ੀ ਬਾਲੋ ਬਾਲ ਪੰਡਤਾ, ਚੱਕ ਚਾਬੀਆਂ ਤਖ਼ਤ ਤਾਜ ਤੇਰਾ, ਰਾਣੀਆਂ ਸੰਭਾਲ ਪੰਡਤਾ। ਹੋ ਮਸਾ ਲੱਭਿਆ ਸੁਨਹਿਰੀ ਮੌਕਾ ਮੈਨੂੰ, ਤੈਨੂੰ ਮਸਾ ਰਾਜ ਲੱਭਿਆ, ਦਾਨ ਬਖਰਾ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਕੋਈ ਪੈਨੂੰ, ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਲਾਲ ਦੱਬਿਆ। ਧੋਖਾ ਦੇਵੇ ਮਨ ਚੰਦਰਾ ਲਟੇਰਾ, ਦੂਜੇ ਮਾਇਆ ਜਾਲ ਪੰਡਤਾ, ਚੱਕ ਚਾਬੀਆਂ ਤਖ਼ਤ ਤਾਜ ਤੇਰਾ, ਰਾਣੀਆਂ ਸੰਭਾਲ ਪੰਡਤਾ। ਉਹ ਕੰਮ ਪਿਆਰ ਦੇ ਚਮਨ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਹੋ ਕੰਮ ਪਿਆਰ ਦੇ ਚਮਨ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਜੇ ਫੂਲ ਨਾ ਖਿੜੇ, ਲੱਖਾਂ ਖਾਲੀ ਰਹਿ ਗਏ ਬੇਰੇ ਨੂੰ ਤਕਾਉਂਦੇ, ਫਿਰ ਬਿਆ ਮਿਲੇ ਨਾ ਮਿਲੇ। ਹੋ ਕੱਟ ਪਾ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਜੱਗ ਚੋਂ ਬਥੇਰਾ, ਵੇਲਾਂ ਦੇ ਕੰਗਾਲ ਪੰਡਤਾ, ਚੱਕ ਚਾਬੀਆਂ ਤਖ਼ਤ ਤਾਜ ਤੇਰਾ, ਰਾਣੀਆਂ ਸੰਭਾਲ ਪੰਡਤਾ। ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਛਤਰੀ ਜਿਹੜੇ ਛਤਰੀ ਬਚਨ ਦੇ ਪੂਰੇ, ਥੰਮ ਜਿਮੀ ਅਸਮਾਨ ਦਾ ਦਾਨੀ ਭਗਤ ਰਣਾ ਦੇ ਸੂਰੇ, ਮੌਤ ਕੁੱਲ ਦਾ ਚੱਕੂ ਵੀ ਡੰਡਾ ਡੇਰਾ, ਪਿੱਛੇ ਕੂਕੇ ਕਾਲ ਪੰਡਤਾ, ਚੱਕ ਚਾਬੀਆਂ ਤਖ਼ਤ ਤਾਜ ਤੇਰਾ, ਰਾਣੀਆਂ ਸੰਭਾਲ ਪੰਡਤਾ। ਉਹ ਗੱਦੀ ਰਾਜ ਦੀ ਤੇ ਪੰਡਤ ਬਹਾ ਕੇ, ਹੋ ਗੱਦੀ ਰਾਜ ਦੀ ਤੇ ਪੰਡਤ ਬਹਾ ਕੇ, ਰਘੂ ਰਾਜਾ ਤੁਰ ਚੱਲਿਆ, ਟੇਡਾ ਹੋ ਗਿਆ ਅੰਬਰ ਚੱਕਰਾ ਕੇ, ਹਾਂ ਧਰਤੀ ਦਾ ਗੋਲਾ ਹੱਲਿਆ। ਹਾਂ ਰਘੂ ਰਾਜੇ ਦਾ ਪੁਰਾਣਾ ਧਨ ਜਿਹੜਾ, ਰਘੂ ਰਾਜੇ ਦਾ ਪੁਰਾਣਾ ਧਨ ਜਿਹੜਾ, ਸਫਲ ਜਮਾਲ ਪੰਡਤਾ, ਚੱਕ ਚਾਬੀਆਂ ਤਖ਼ਤ ਤਾਜ ਤੇਰਾ,
संभाल पंडता, रानियां संभाल पंडता। थोड़ी चालनी ते फिर तक दे जुगां दा हनेरा, आ माया दा रंग चालनी थोड़ी जी है। पाप कर बैने नरका च जा डिगने, थोड़ी चालनी ते जुगां दा हनेरा। कहिंदे पिछे माया जाल पंडता, पंडित जी बह जो राज दी गद्दी ते, चाबियां फड़ा दित्तियां, राणियां राज अर्पण कर दिता, मंत्रियां नूं कहिंदा हुण बादशाह ब्राह्मण इहदा हुक्म निभायो, अर्थी पाके जोगी बन के जंगलां नूं तुर चलिया, निकल गया उजाड़ां बनवास विच। इधरों ब्राह्मण ने पंडित ने जिहड़ी इहदी पहली पंडताणी सी घरवाली उहनूं बनाता पटराणी, रघु राजे दीआं सत राणियां ते हुक्म चलाउण वास्ते आपकी पंडताणी नूं पटराणी बनाता उहनां ते। ओ आदिया जी ठीक है, इसका बचन निभाउणे है। ते इधरों रघु राजा अज किते कल किते थोड़े दिन बाद एक घोर जंगल विच कोई बोड़ सी, वड्डा बोड़, वह बोड़ थले जा सुता सुता है, चलो सुबह चले जावांगे। उत्थे एक होर करिश्मा जागया, उस बोड़ दे उत्ते दो पंछी रहिंदे सी, कोई हंस हंसणी भी कह दिंदे, कोई चकबा चकबी, जो पहले जुगां विच कोई इलाही पंछी थे नूरी। उन्हां दे जदों बच्चे पैदा हुंदे उन्हां पंछियां दे, ओ चोगा लैण जांदे ते आउंदिआं नूं बच्चिआं दी मौत हो जांदी। तीन वार उन्हां पंछियां दे बच्चिआं दी मौत होगी, भेद लगे ना मरदे क्यों है। ते उधरों रघु राजा पहुंचिआ, उन्हां बच्चिआं ने पंछियां ने बच्चिआं दी पैदाइश करती, बच्चे पैदा हो गए। वो दोनों पंछी आदे आपां ब्रह्मा विष्णु शंकर नूं पुछो कि साडे बच्चिआं दी मौत क्यों हुंदी है, उडारी मार के कि चोगा वगैरह फेर लियावांगे। वो आदे है विष्णु भगवान कोले चले गए, महाराज साडे बच्चिआं दी मृत्यु हुंदी है। विष्णु आदा भी मैं तो सिर्फ पालन पोषण करदा, ब्रह्मा जी कोले चले गए, दसो जी आरजू घट क्यों लिखते हो, बच्चों की मौत होंगी है। विष्णु ते ब्रह्मा वो आते कमौत होगी, असी तो आरजू पूरी लिखते हो। शंकर जी को आ गए, तुसी दसो। वो शंकर कहिंदा बाले चक्करां च ना पाओ, आए करो इंद्र महाराज देवत्यां दा राजा है, उहदे कोले जाता होगा अमृत या होगा अमर फल। जब तुसी तिन्ने देवते आ गए आपां कट्ठे होके, बई इंद्र नूं कहो वह अमर फल जां कुछ दे दू, ते इन्हां दे बच्चिआं नूं पिला देणगे, वह मुड़ के मरणगे नहीं, अमर हो जाणगे। वह आदे जी ठीक है, इंद्र कोले चले गए, तिन्ने देवते पंछियां नूं लेके, ब्रह्म दे नूर दे रंग दे रंगे पंछी। इंद्र नूं कहिंदे तिन्ने देवते इन्हां दे बच्चिआं दी मौत हुंदी है, इन्हां वास्ते साधन दसो कोई की होना चाहिए। इंद्र कहिंदा भी अमृत तानी है मेरे कोले, एक अमर फल पे है, वह भी असी स्वर्गां च अकाल पुरख वाहिगुरु ने सानू हुक्म दिता, देवत्यां नू असी लाया एक बाग, उहदे विच हजारां बूटे अमर फलां दे भी है, असी तां कच्चा पक्का देखण वास्ते एक अमर फल तोड़ लियाए सी, वह पे है, इन्हां नू फड़ा दो। वो आदे चलो सर गया, बच्चों जा दो, मुड़के मृत्यु नहीं होनी। तो वह अमर फल लैके पंछी उडारियां मार के आते हैं, वह तो अजे राह आए है, जिड़ी उन्होंने बच्चों खत्म कर दी होंगी मौत, एक नागण सर्प वो चढ़ चलिया उत्ते, वो बच्चे सी इलाही, उन्होंने शोर पाता भी साड़ी मौत आ रही है। ते रघु राजे ने सोचा भी नागण जा रही है और उपर बच्चे ने करलांदे ने, उन्हें उठा के तलवार वो नागण नूं खत्म करता, वह तो सरहाणा ला के सौ गया। तो पंछी बच्चों को आ गए, वह बच्चों आदे अमर फल लैंदे, शकलों अमर हो जाऊंगी। वह पंछी आदे
ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ਮੌਤ ਦੀ ਨੀਂਦ ਸੁੱਤੇ ਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਥੱਲੇ ਬੈਠਾ ਇੱਕ ਜੋਗੀ, ਉਹਨੇ ਬਚਾ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪੇ ਹੀ ਅਮਰ ਹੋ ਗਏ। ਉਹ ਪੰਛੀਆਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਬਰਾਗ ਉੱਠਿਆ ਵੀ ਉਹ ਸਾੜ ਸੱਤੇ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਸੰਤ ਨੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਬਚਾਏ, ਉਹ ਥੱਲੇ ਉਤਰਿਆ। ਰਘੂ ਰਾਜੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਅਮਰ ਫਲ ਛਕ ਲਓ, ਸਦਾ ਵਾਸਤੇ ਅਮਰ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। ਰਘੂ ਰਾਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਅਮਰ ਹੋ ਕੇ ਕੀ ਕਰੂੰ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਵਾਇਮ ਨਹੀਂ ਅਮਰਾਂ, ਬਈ ਮੈਂ ਦਾਨ ਲੈਂਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਦਾਨ ਦੇਣ ਜਾਣਦਾ। ਉਹ ਪੰਛੀਆਂ ਦੇ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਅਸੀਂ ਦਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਭੇਟਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਈ ਜਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਅਮਰ ਫਲ ਲਓ, ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਸੜ ਕੇ ਮਰ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਪੰਛੀ ਰਘੂ ਰਾਜੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭੇਟਾ ਸਾਡੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰੋ, ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਾਣ ਜਾਣਗੇ। ਇਹੋ ਆਦੇ ਪੁੱਤਰ ਪੰਛੀਆਂ ਦਾ ਜੋੜਾ ਸੀ, ਪ੍ਰੇਮ ਦਾ ਤੂਫਾਨ ਦੇਵੇ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਮਰੋੜਾ ਸੀ, ਪ੍ਰੇਮ ਦਾ ਤੂਫਾਨ ਦੇਵੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਦਿਦਾਰ ਪਾ ਕੇ ਹੋ ਗਏ ਪਰ ਪੂਰ ਜੀ। ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ ਕਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਜੀ, ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ ਅਸੀਂ ਦੇ ਨਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸਾਂ ਦਾ ਦਿਦਾਰ ਚਾੜੇ, ਤੁਸਾਂ ਦਾ ਦਿਦਾਰ ਚਾੜੇ ਹੋ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਸਰੂਰ ਜੀ। ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦਾ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ ਕਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਜੀ, ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ ਕੀਮਤੀ ਅਮਰ ਫਲ, ਕੀਮਤੀ ਅਮਰ ਫਲੀ ਸ਼ਕਤੀ ਵਿਖਾਊਗਾ, ਹੋ ਜੂਗਾ ਅਮਰੀ ਜਿਹੜਾ ਭੋਗੇ ਨੂੰ ਲਾਊਗਾ, ਹੋ ਜੂਗਾ ਅਮਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪੇਟਾ ਸਾਡੀ ਬਚ ਗਏ ਅਸਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ, ਬਚ ਗਏ ਅਸਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਜੇ ਚਰਨ ਮੁਬਾਰਕ ਬੋਹੜ ਥੱਲੇ ਪਾਏ ਜੇ ਚਰਨ ਮੁਬਾਰਕ ਨੇ ਮੌਤ ਨਾ ਕਰੂਗੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਮਜਬੂਰ ਜੀ। ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ ਕਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਜੀ, ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ ਹੋ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾ ਕੇ ਹਲਖ ਜਗਾਈ ਸੀ, ਤਿੰਨਾਂ ਦੇਵਤਿਆਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਚੋਰੀ ਖੈਰ ਪਾਈ ਸੀ, ਤਿੰਨਾਂ ਦੇਵਤਿਆਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇੰਦਰਾਪੁਰੀ ਚੋਂ ਲਿਆਂਦਾ, ਇੰਦਰਾਪੁਰੀ ਚੋਂ ਲਿਆਂਦਾ ਹੋ ਬਾਤ ਬੜੀ ਦੂਰ ਜੀ। ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦਾ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ ਕਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਜੀ, ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ ਅਮਰ ਪਿਆਲਾ ਥੋਡੇ, ਅਮਰ ਪਿਆਲਾ ਥੋਡੇ ਹੋ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਦਾ ਪੀਵਾਂਗੇ, ਪੂਜਾਂਗੇ ਚਰਨੀ ਥੋਡੇ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਜੀਵਾਂਗੇ, ਪੂਜਾਂਗੇ ਚਰਨੀ ਥੋਡੇ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਇਹੋ ਦਸਤੂਰ ਜੀ। ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ ਕਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਜੀ, ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ ਅਮਰ ਫਲਾਂ ਦੀ ਰਗੂ ਰਾਜੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਲੋੜਨਾ, ਬੱਲੂ ਸ਼ਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਔਖਾ ਹੋ ਗਿਆ ਫਲ ਮੋੜਨਾ, ਬੱਲੂ ਸ਼ਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਔਖਾ ਪ੍ਰੇਮ ਤਾਂ ਬਰਾੜਾ ਚਾੜ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਖਜੂਰ ਜੀ। ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ ਕਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਜੀ, ਪੰਛੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟਾ ਸਾਡੀ। ਰਘੂ ਰਾਜਾ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਆਖਦਾ ਮੈਂ ਲੈਣਾ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ,
एक तो आत्म हत्या करनगे, दूजे जे मैं अमृत फल लिजा के उस ब्राह्मण नूं दे दिया जिन्हों राज ते राणियां पुन्न कीतियां ने वह अमर हो जूगा, जोबन आजू सदा जवान रहू, इको मेरी रियासत दी जिहड़ी मेरी परजा है उहदी देख रेख चंगी करू। मेरी परजा ए नहीं कहूगी भी रघु राजे ने सारा राज पुन करके सानू भी खतरे च पाता, मैं दोषी परजा तो बना होवा, उन्हें पंछियों तो अमर फल फल लिया। आगा भी शुक्रिया पंछियो, लियाओ अमर फल लैके मुड़के ओनी पैरी अपने तखत ते आ गया, जेड़ा ब्राह्मण बादशाह सी ओदे चरणा च लिया के रखता, ऋषि जी आ अमर फल है इहनू छक लो, जुगां तक मुखड़े तो नूर बरसेगा, जोबन आ जाएगा, मैं तुहाडी भेटा करन वास्ते लियाया। ब्राह्मण दे मन विच पाप पैदा हो गया, वह कहिंदा गल होर है, यह है जहर फल ते ये मैनू मारन वास्ते लिया, राज ते राणियां तां इहने पुन करते मगर इहदा दिल टिकाणे चो हल गया, मेरी मौत करूगा, क्यों कहते ने ना कुत्ता राज बिठा लिए मुड़ चक्की चट्टे। उन्हें की किया रघु राजे नू कहिंदा जी रख दो तुसी जाओ, मैं इनू छक लूंगा। रघु अद आ पै तुहाडी भेटा, ते उह तां जंगलां नू तुर गया। इहने मगरों मंत्री बुलाए राजे पंडित ने, आदा जहर फल है, और मंत्री कहिंदे साडा मन नहीं कहिंदा, रघु राजा धोखा नहीं करता, ओदा शब्द कच्चा नहीं है, जो ने कहा वो ठीक है। वह ब्राह्मण कहिंदा तुसी ओदे मंत्री हो, ओदी पख करदे हो, शायद मैनू भी खत्म करना चाहते हो। कर भेटा पंडित दी सी जद राजा रघु सुधाया, ओ पंडित राजे ने अपदा सी दरबार सजाया, फिर पंडित राजे ने अपना सी दरबार सजाया। मंत्रियां नू कहिंदा सी राजे किड्डा कहर कमाया, वेख भरिया फल कोई मैनू मार नहीं थले आया, वेख भरिया फल कोई मैनू मार नहीं थले आया। जो मंजिला त्याग दिया उथों दिसे खड़कदा राजा, जहरीले बूटे तो लाया तोड़ के तो फल ताजा, जहरीले बूटे तो लाया तोड़ के तो फल ताजा। उपरोता संत दसे ओदे दिल विच पाप समाया, वेख भरिया फल कोई मैनू मार नहीं थले आया, वेख भरिया फल कोई मैनू मार नहीं थले आया। हे राज पवन पावे, हे राज पवन पावे, राजा रघु छड तुर चलिया, बाणी जोग जंगलां दा ओदे महदलां दा हल्लिया, बाणी जोग जंगलां दा ओदे महदलां दा हल्लिया। ओ मत मलीन गई देखो कैसा जाल बछाया, वेख भरिया फल कोई मैनू मार नहीं थले आया, वेख भरिया फल कोई मैनू मार नहीं थले आया। जो चुंड राणियां दे छड़ने मैं मुश्किल ना मन्ना, फैला क्यों सोची ना छड़न बे की सी अन्ना, फैला क्यों सोची ना छड़न बे की सी अन्ना। छड़ जोग पदवियां नू, छड़ जोग पदवियां नू, हुण क्यों फिरदा है घबराया, वेख भरिया फल कोई मैनू मार नहीं थले आया, वेख भरिया फल कोई मैनू मार नहीं थले आया। हो पंडित नू भेद नहीं राजा बिन अमला तो खीवा, सूरज नू निंद रहा मूर्ख ते सरों दा दीवा, सूरज नू निंद रहा मूर्ख ते सरों दा दीवा। माया
ਵੇਖਾ ਭਰਿਆ ਫਲ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਨ ਹੈ ਥੱਲੇ ਆਇਆ ਵੇਖਾ ਭਰਿਆ ਫਲ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਨ ਹੈ ਥੱਲੇ ਆਇਆ ਕੁੱਤੇ ਚੱਕੀ ਚੱਟਦੇ ਨੇ ਕੁੱਤੇ ਚੱਕੀ ਚੱਟਦੇ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੀ ਦੁਨੀਆ ਸਾਰੀ ਉਹ ਹੰਸ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ ਜੇਕਰ ਪੈ ਜੇ ਕਾਗ ਅਠਾਰੀ ਉਹ ਹੰਸ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ ਜੇਕਰ ਪੈ ਜੇ ਕਾਗ ਅਠਾਰੀ ਲਾਲਾ ਦਾ ਹਰ ਕਿਸੇ ਫੜ ਕੇ ਗਲ ਖੋਤੇ ਦੇ ਪਾਇਆ ਵੇਖ ਭਰਿਆ ਫੜ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਨ ਹੈ ਥੱਲੇ ਆਇਆ ਵੇਖ ਭਰਿਆ ਫਲ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਨ ਹੈ ਥੱਲੇ ਆਇਆ ਭਗਦੇ ਦਰਿਆਵਾਂ ਚੋਂ ਜਿਸਮ ਦੇ ਛੱਲਾ ਮਾਰਦਾ ਪਾਣੀ ਦਿਲ ਦੇ ਸਾਗਰ ਚੋਂ ਵਗਦੀ ਪੱਲੂ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦਿਲ ਦੇ ਸਾਗਰ ਚੋਂ ਵਗਦੀ ਪੱਲੂ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਬਾਣੀ ਮਣੀਆਂ ਦੀ ਮਾਲਾ ਦਾ ਤੈਂ ਤਾਂ ਹਾਰ ਬਰਾੜ ਬਣਾਇਆ ਵੇਖ ਭਰਿਆ ਫਲ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਨ ਹੈ ਥੱਲੇ ਆਇਆ ਵੇਖ ਭਰਿਆ ਫਲ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਨ ਹੈ ਥੱਲੇ ਆਇਆ ਉਹ ਪੰਡਿਤ ਰਾਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਮੁਸ਼ਕਲ ਜੋ ਝੁੰਡ ਰਾਣੀਆਂ ਦੇ ਛੱਡਣੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਮੈਂ ਵੀ ਮੰਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਉਂ ਸੋਚੀ ਨਾ ਛੱਡਣ ਵੇਲੇ ਕੀ ਸੀ ਅੰਨਾ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਪਾਪ ਹੈ ਜ਼ਹਿਰ ਭਰਿਆ ਫਲ ਹੈ ਮੈਂ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਮੰਤਰੀ ਆਖਦੇ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਰਾਜ ਭਵਨ ਵਿੱਚ ਭੰਗੀ ਤੇ ਭੰਗਣ ਝਾੜੂ ਮਾਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਫਾਈ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਬੁਲਾ ਲਏ ਆ ਜਾਓ ਬਈ ਵਾਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਰਾਜਾ ਰਘੂ ਦੇ ਥਾਂ ਤੇ ਪੰਡਿਤ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਭੰਗੀਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਜ਼ਹਿਰ ਫਲ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਖਾ ਨਾ ਲਵੇ ਕਿਸੇ ਭੈੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਡੂੰਘੇ ਥਾਂ ਤੇ ਦੱਬੋ ਜੇ ਪਸ਼ੂ ਪੰਛੀ ਖਾ ਗਿਆ ਬਚਣਾ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਜਾਓ ਵਾਦੇ ਜੀ ਲਿਆਓ ਭੰਗਣ ਤੇ ਭੰਗੀ ਲੈ ਗਏ ਦੂਰ ਦਿਸ਼ਾ ਕਿਤੇ ਭੈੜੀ ਥਾਂ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਦੱਬਿਆ ਡੂੰਘੇ ਕਰਕੇ ਔਰ ਮੁੜ ਆਏ ਹੁਣ ਉਹ ਅਮਰ ਫਲ ਇੱਕ ਭਗਤੀ ਤੇ ਸੂਰਜ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਦਾਨ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਣਾ ਸੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਭੰਗਣ ਤੇ ਭੰਗੀ ਕਿਤੇ ਕੁਦਰਤੀ ਲੜ ਪਏ ਕਲੇਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਗਏ ਇਹ ਅਸੂਲ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਭੰਗਣ ਆਦਿ ਹੁਣ ਮਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੋਰ ਤਾਂ ਜ਼ਹਿਰ ਕੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਅਮਰ ਫਲ ਖਾ ਲੈਣੀ ਆ ਕੱਢ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਨਹੀਂ ਭੰਗੀ ਜਦ ਨੀਂਦ ਆਈ ਉਹ ਗੇਟ ਖੋਲ ਕੇ ਤੁਰ ਗਈ ਉਹਨੇ ਜਾ ਕੇ ਉਸ ਜਿੱਥੇ ਦੱਬਿਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਪੱਟ ਲਿਆ ਤੇ ਕੱਢ ਲਿਆ ਵਾਦੀ ਬਸ ਜੱਗ ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਛਕ ਲਿਆ ਜਦ ਉਹ ਅਮਰ ਫਲ ਛਕਿਆ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਐਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਾਰਸ਼ ਗੁਣ ਅਵਗੁਣ ਨਾ ਦੇਖੇ ਉਹਨੇ ਅਮਰ ਕਰਤੀ ਇੱਕ ਲੋਹਾ ਪੂਜਾ ਮੈਂ ਰੱਖਿਓ ਇੱਕ ਘਰ ਵਧਕ ਪਰੋ ਪਾਰਸ਼ ਗੁਣ ਅਵਗੁਣ ਨਾ ਦੇਖੇ ਕੰਚਨ ਕਰਤ ਧਰੋ ਇੱਕ ਲੋਹਾ ਤਾਂ ਪੂਜਾ 'ਚ ਹੈ ਟੱਲ 'ਚ ਰੌਣਾ ਖੜਕਦੇ ਇੱਕ ਕਸਾਈ ਦੀ ਛੁਰੀ ਹੈ ਪਾਰਸ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਇਹ ਚੰਗੇ ਥਾਂ ਤੋਂ ਆਏ ਮਾੜੇ ਥਾਂ ਤੋਂ ਪਾਰਸ ਨੂੰ ਲੋਹਾ ਲਾ ਦਿਓ ਉਹਨੇ ਸਿਉਣਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆਹਾ ਹਾ ਹਾ ਇੱਕ ਘਰ ਵਧਕ ਪਰੋ ਵਧਕ ਦੇ ਘਰੋਂ ਲੋਹਾ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਵੀ ਪਾਰਸ਼ ਅਮਰ ਬਣਾਤੀ ਜੋਬਨ ਆ ਗਿਆ ਹੁਸ਼ਨ ਆ ਗਿਆ ਔਰ ਬੁੱਧੀ ਵੀ ਸੈੱਟ ਹੋ ਗਈ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਬਣ ਗਈ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਦੇਵਤਾ ਉਹਦੀ ਆਹਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਇਹ ਕਿਰਪਾ ਗੁੱਸੇ ਵਗੈਰੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਹੜੇ ਰਹਿਣੇ ਸੀ ਸਮਾਧੀ ਲਾ ਕੇ ਵੇਗੀ ਕਹਿੰਦੀ ਜਦ ਸੂਰਜ ਨਿਕਲੂਗਾ ਉਦੋਂ ਘਰ ਨੂੰ ਜਾਵਾਂਗੇ ਹੁਣ ਤੇ ਰੱਬ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾ ਬੈਠੀ ਰਹੀ ਭੰਗੀ ਭਾਲਦਾ ਫਿਰ ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਚਲੀ ਗਈ ਜਦ ਸੂਰਜ ਨਿਕਲਿਆ ਭੰਗਣ ਸ਼ਹਿਰ ਵੱਲ ਤੁਰੀ ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕੀ ਦੁਨਿਆਵੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਉਹ ਤਾਂ ਨੂਰੀ ਬਣ ਗਿਆ ਕੁਦਰਤੀ ਸੋਚੀ ਜਾਣ ਬੰਦੇ ਹੈ ਕੌਣ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਹੋਸ਼ ਮਾਰੇ ਗਏ ਜਿਵੇਂ ਪੁੰਨਿਆ ਦਾ ਚੰਨ ਠੰਡੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਬਣਦਾ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦਿੰਦੀ ਤੁਰੀ ਜਾਵੇ ਐਂ ਲੱਗੇ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਆਪਦੀ ਕਲਾ ਖਿਲਾਰ ਕੇ ਆਪ ਦੇਖਣੀ ਹੋਵੇ ਇੰਨਾ ਹੁਸ਼ਨ
इनी सुंदरता वो लोग आदे या तो ब्रह्माणी हो या लक्ष्मी हो कोई आदे ये भागा वाली है पर गल इतों है भी जेड़े इहदा पति होगा जिहदी यह सेवा करनी होगी वह तो कोई अकाल पुरख की जोत होनी चाहिए है। कविता सुनो भी भंगण महिला वल अमर फल खा के अमर होके खुशन का बदल का बन के जिमें कोई सौन की घटा बरसात करती है ना ऐदा वो नूर बरसन लग्या शहर वाल जाती ना इं बरसदा सी हा के बिच गुस्से दे कट के जदो अमर फल खाया रंगना जी चढ़ गई सी जोगन रोम रोम ते छाया या चल का भर मधिया बरसन लग्या नूर नजारा एक पल बिच बदल गई बन गई अर्श मंडल दा तारा बेबे बदल जमाने पंगिर जिद्र नजर उठावे कोई कटा सौन दी जो कोई कटा सौन दी जो खड़के अमृत मी बरसावे विष्णु दे चरना चो बहे दी जो गंगा दी तारा एक पल बिच बदल गई बन गई अर्श मंडल दा तारा जो पौना सुरग दिया जाऊं पौना सुरग दिया नूरी जल बे ठंडे ठंडे जो चन पुन्या दा अपनी सीत रोशनी बंदे जा चल का बर्म दिया अपे बेखे रजने हारा एक पल विच बदल गई एक पल विच बदल गई बन गई अर्श मंडल दा तारा ओ दे मूरे चुक दे सी चुकदे सी बड़े बड़े पीर पैगंबरी परियां नू मात करे पूरा पिछो पहला नंबर कर जो पव सागर जो जीनू एदा मिलू नजारा एक पल विच बदल गई बन गई अर्श मंडल दा तारा हो रंग चाड़े धरती नू पंगण चित्र कदम उठावे हो डामा डोल गया हो डामा डोल गया पंगी देख बेत शर्मावे ए मेरे तो मंडल जितना ए तो है थल्ले जग सारा एक पल बिच बदल गई बन गई अर्श मंडल दा तारा हो तन तन रघु राजा जेड़ा अमर फला दा दानी ऐ हो जे मरदा दी ऐ हो जे मरदा दी जगते रहेगी कैम निशानी छड राज संघासन जोगी बनिया फिरे बचारा एक पल बिच बदल गई बन गई अर्श मंडल दा तारा एक पल बिच बदल गई बन गई अर्श मंडल दा तारा हे राग हकीकत दा मन सुत्ता जाग पवे देवे जिगर हनुमन पराड़ा बल्लू ते शाम दिया चल का मुश्किल मिलन दोबारा एक पल बिच बदल गई बन गई अर्श मंडल दा तारा एक पल बिच बदल गई बन गई अर्श मंडल दा तारा हो बड़े भाग जहर दे भलेखे अमर फल खा लेना हो कोई जुगा दी तपस्या शहर चा बड़ी जद आप दे घर गई भंगी दे पेश होई ओ हथ बन के खड़ गया बीबी कौन है तू आखर नू दस्या मैं तेरे वाली भंगड़े हाँ ओ आदा ऐदा ना बोल सच दस ओ आदी फिर हकीकत ए है वो जेड़ा आपां ने जहर फल समझ के दस्या दबिया सी मैं गुस्से च ओ कंड खादा वो तो अमर फल सी भंगी चरण पूजी जावे वो आदा मेरे भाग खुल गए तेरे तो दर्शन दो मिनटा की बहुत है जिंदगी की भी बाली लोड़ नहीं तू तो मेरे घरे देवता उतरी वो आदि आ चलिए फिर झाड़ू चक्या
उस जड़ी पहली पंडित की पटराणी बनाई सी ना पंडताणी, जब ओहदे महलां विच गई ते भंगी ते भंगण उहने जाके झाड़ू चक्किया ते पटराणी पलक तो उठी, हथ बन्न के हाजिर हो गई। बीबी तू आ की करदी है, सेवा करदी है, की गल? वादी जी मैं भंगणा थोड़ी। वादी तेरी मत मारी जावे, तेरे हथ झाड़ू सजदा, तू तो बल्कि पटराणी चाहिए सी रात महलां दी, आ तू झाड़ू बंद कर, सच दस। उन्हें भी ओही बात, वादी माता जी होता गई कृपा थोड़े पंडित दी, जेड़ा रघु राजा दे गया सी सीओ अमर फल, इहदे दबता जहर फल समझ के साडा झगड़ा हो गया, मैं अपनी आत्म हत्या करने वास्ते वो जा कढ़िया ते छक लिया वो अमर फल सी। पंडताणी दे होश उड़ गए, वो आदी मैं खाना सी, मैं बनना सी इहो जी। वो ब्राह्मण दे गल जा पई राजे दे, वो आदी पटिया होया आ की कर्म करता, आपां अद्धा अद्धा ही खा लैंदे बहुत सी, आ वेख आ भंगण बांह फड़ी जावे पंडताणी। पंडित दे मूहरे जा कीतो भंगण नूं, आ वेखे कौन है? ब्राह्मण कहिंदा जे तां इहो जी कदे मैं देखी होवे तां दसां कौन है, इह तां कोई फरिश्ता है अरशां दा। उह आखदी तेरी पट्टी मेस होगी, इहने उह जहर फल खाधा। रघु राजा किते जहर फल दिंदा सी? इहो जी त्यागी वैरागी मूरत ते तैं उहदा अमर फल दबता इहने खा लिया, हुण इउं कर, या तां मैनू कितों लिया दे उह जिहा अमर फल, तेरी मैं चिखा चना के सड़ूंगी, मैं तो बचना नहीं हूं, पैगी गल। वो आदि मर जाने, मैं बुढ़ी जब मैं राणिया ते ना सत राणिया रघु दिया समाधि लाई बैठिया होंदिया ने, जब मैं जाके उन्होंने हुक्म चलानी आदि, वो तो फरिश्ते है नूरी, मैं तो उन्होंने पैर वर्गी भी नहीं, जे मैं लड़की वर्गी होंगी अमर फल खाऊंगी फिर मैं उन्होंने हुक्म भी चलाऊंगी, हूं तो पटराणी का दर्जा भी किसे काम नहीं मैनू, मैं भंगण चाहिए सी आ चाहिए है पटराणी तो जिन्हें जहर फल खा लिया। वो आदि जाता लिया दे कितों अमर फल, तेरी मेरी नहीं हूँ जिंद बचती। कविता सुनो बीढ़ा तो कहती है, बेजोबन बिन सजदा नहीं, दर्जा पटराणी का गल भी ठीक है, जे शक्ल भी ना हो चाहिए सारा ही समान है, सुंदरता की भी कोई कीमत है, किडे गुण होवे, बादशाह होवे, माया होवे, जे करूप बद शकल होवे उहदी अद्धी ताकत खत्म हो जाती है। होशन ते शकल भी भागा नाले मिलदा है, पुन कीते होण एवें नहीं थिया जांदा डिग्गिया पिया किसे नूं, दान करके तां सुंदरता मिलदी है। वह पंडताणी आपदे पंडित नूं कहिंदी या तां अमर फल लै दे, नहीं मैं सड़के मरूंगी, इउं वादी है। हो खाता जद कंडे अमर फली, रंगना जी चढ़ गई सी, सुंदरता परम लोक दी नागर बन लड़ गई सी, चलिया ना जावे जोबने, चलिया ना जावे जोबने, पंगन डुब जानी दाए, जोबन बिन सजदा है नी, दर्जा पटराणी दाए, जोबन बिन सजदा है ना। आ गया सी हाथ अमर फल, पारश दी बट्टी सी, खटली क्यों करमा मारिया, करमा दी खट्टी सी, छेती कर जतन बना दे, छेती कर जतन बना दे, मेरा डुब जानी दा जोबन बिन सजदा है ना, दर्जा पटराणी दा जोबन बिन सजदा है ना। लिया दे तू कितों अमर फले, मर जूगी भजदी ना, हो गया दिल चूरा चूरा, जल्दी बुटी भजदी ना, बुढ़ी दा कुछ नहीं बटदा, बुढ़ी दा कुछ नहीं बटदा, सुगड़ी सयानी दा जोबन बिन सजदा है नी, दर्जा पटराणी दा जोबन बिन सजदा है ना। जिन्ना दी मां पटराणी, अरशां दियां परियां ने, जलवा है रघु राज दा, सोने दियां सरियां ने,
सुरग सब देसे सरोता उन्हां दी बाणी दा जोबन बिन सजदा है ना दर्जा पटराणी दा जोबन बिन सजदा है ना हो बेखन रण बास पवन जे कर बागी जामा मैं ओना ते हुक्म चलाउंदी आपे शर्मा मैं चलिया ना जावे जलबा चलिया नी जांदा जलबा मैं तो शतराणी दा जोबन बिन सजदा है नी दर्जा पटराणी दा जोबन बिन सजदा है ना जलबा जो राज तखत दा आपा भी मान लिए जीवन दा असली मतलब पंडता जे जान लिए जोगा तक अमर रहांगे जोगा तक अमर रहांगे अमृत रस माणी दा जोबन बिन सजदा है ना दर्जा पटराणी दा जोबन बिन सजदा है ना ओ पंडित दे होश बिगड़ गया है चक्करा बिच पै गया सी मिलना नीक तो अमर फरी चंद बांगू गह गया सी बल्लू ते शाम ब्राड़ भी बल्लू ते शाम ब्राड़ भी गाउंदे रस बाणी दा जोबन बिन सजदा है नी दर्जा पटराणी दा जोबन बिन सजदा है ना ओ पंडताणी आदि जद रघु राजे दियां राणियां गल्लां करदियां ने सुरगण मैंने देवते उतर दिया उनकी बाणी सुन वास्ते देवते ते मैं बनाती पटराणी पंडित दे भी होश मारे गए ये तो राज तो करोड़ा राज्यां तो राणिया तो उत्ते है मंजिल वो पंडताणी नूं कहिंदा फिक्र ना कर अमर फल हुण दो मंगावांगे रघु राजा पूरा दानी ओदे हुंदे की फिक्र है उन्हें फौजा चाढ़तिया चारे पासे पंडित ने भाई रघु नूं पालो जिथे थिया जे मैनू वापस खबर दिओ जा मिलिया किसे जंगला च रघु समाधि लाई ते बग्गी जोड़ी ब्राह्मण जी जा पहुंचा उथे उन्हें जाके रघु राजे ने फिर भुख दे मारे ने चरण फड़े रघु जी नमस्कार रघु हथ जोड़ के पहले खड़ा हो गया ब्राह्मण आ गया ऋषियो मेरे चरण ना फड़ो महाराज मैनू सेवा दो मैं छत्री हूं वो आदे जी गलती होगी जेड़ा तुसी दिता सी ना अमर फल असी गुआ बैठे पाप होगा मेरे अंदर मैं जहर फल समझ के दबता शक लिया एक भंगण ने हुण हो गया सानू ज्ञान किरपा करो जरूर लिया दो रघु राजा कहता मैं पच्ची मंगा लिया परवाह की समझ ले जब मैं भगत वाहगुरु का आओ चलिए बब्बी शेरी जेड़े बोण थले जाके आसन लगे सी जिथे पंछी रेंदे सी उथे जा बड़िया पंछियों ने भी देख लिया फिर रघु राजा जी आ गए महात्मा जी आ गए थले उतरे चरणा च बह गए संत जी दसो रघु राजा कहता वे पंछीओ मैं जीत के बाजी हार रहा मैं इस ब्राह्मण नूं राज राणियां पुन्न कीते थोड़ा दिता होया अमर फल इहनू दिता चलो ये तो गलती होगी माया दे चक्कर च फस गए ने करता बर्बाद कम तो फिर भी आया ए लड़की ने छक लिया पर हुण तुसी कुछ भी करो एक अमर फल होर लिया दो ओ पंछी आदे महाराज इंदिरापुरी चो रहिंदा सी जाके राजा कहिंदा फिर हुण की इंदिरापुरी कितने चली गई हुण तां सगा तुहानू जानकारी है हुण तां तुसी जा सकते हो जिथे पहला लेके आए हो एक बारी उडारी मार के जाओ भी प्यारे ध्यान नाल तकना रघु राजे नूं होगी काली छेती करो मार जाओ उडारी पंछियो ओ ददारी पंछियो फल लिया दो जिथे पहला लिया सी रघु राजा ओना पंछियों नूं इउं आदे भई ओ राजा कहिंदा थोड़ा पंछी ओ मताज मैं पंछी ओ मताज मैं वेखना नी चाहुंदा पंडित नाराज मैं पंडित नाराज मैं रघु राजा तो सदा पखारी पंछी ओ होए पखारी पंछी ओ
मार जो मेरे छतों वडारी पंछियो ओए अडारी पंछियो। पहला जो अमर फल लाए तोड़ा है जी ले आए तोड़ है, एक होर लिया दियो बहुत लोड़ है जी बहुत लोड़ है। बढ़ती है तो सानू गदारी पंछियो मार जो मेरे छतों वडारी पंछियो ओए अडारी पंछियो। इस गलों किते हो जाना नराश मैं हो जाना नराश मैं, रहूंगा उम्र भर थोड़ा दास मैं फैना थोड़ा दास मैं। आखरी अपील है हमारी पंछियो ओए हमारी पंछियो, मार जो मेरे छतों वडारी पंछियो ओए अडारी पंछियो। खाली मुड़ जे द्वार तो कि मैं लिखाऊ मुख संसार तो। फिर मेरे कर्मा दी हारी पंछियो कहना हारी पंछियो, मार जो मेरे छतों अडारी पंछियो वही अडारी पंछियो। सत दी बचाना पौन ना बिखंडते कहते ना बिखंडते, थोड़ी ताना जी सारे भर मंडते। इंदरापुरी दी खोज सारी पंछियो नारे सारी पंछियो, मार जो मेरे छतों वडारी पंछियो वही अडारी पंछियो। जिथो डाए पहला सी अमर फल है हे अमर फल है, थोनू लियाना पंछियो ममूली गल है हे ममूली गल है। उथे दी ता जानकारी सारी पंछियो नारे सारी पंछियो, मार जो मेरे छतों वडारी पंछियो वही अडारी पंछियो। होने चंगे भागने जिथे नित चल दे खुशी दे भागने जी खुशी दे भागने। बल्लू शाम ने बचारी पंछियो ओए बचारी पंछियो, मार जो मेरे छतों वडारी पंछियो होए अडारी पंछियो। मार जो मेरे छतों वडारी पंछियो होए अडारी पंछियो। ओ पंछी कहंदे रघु राजे नू जे सानू दूजी बारी नाम मिलिया असी खाली मुड़िया ए तुसी संतुष्ट नहीं होना, एक बेनती है साडे नाल चलो असी तां ब्रह्म दे रंगे उड़ जांगे, तुहाडी भगती बहुती है। रघु राजा कहंदे मैं तां सतखंड च भी जा सकदा हुक्म दसो। ओह आदे पंडित नू नाल लै लो, ब्रह्मा विष्णु शंकर कोले ओसे राह इंद्र कोले चलो ਉਥੋਂ ਮਿਲੇਗਾ। ਰਾਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਅਮਰ ਫਰ ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ ਭਗਤੀ ਨਾਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪੁਨਦਾਨ ਤੇ ਮਿੱਟੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਨਾਲੇ ਬ੍ਰਹਮ ਨੂੰ ਲੈ ਚੱਲਿਆ ਉਡਾਰੀ ਮਾਰ ਕੇ। ਜਦ ਬ੍ਰਹਮਾ ਜੀ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਜੀ ਕੋਲੇ ਗਏ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ, ਐਡਾ ਦਾਨੀ ਰਾਜਾ ਰਘੂ ਉਹ ਵੀ ਕੰਮ ਉੱਠੇ, ਤਿੰਨੇ ਦੇਵਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ। ਉਹ ਆਖਦੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਚਲੋ ਇੰਦਰ ਕੋਲੇ ਚੱਲੀਏ ਜਿੱਥੋਂ ਉਹਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਲੈਂਦਾ ਸੀ ਆਪੇ ਦੇਊ। ब्राह्मण राजा रघु पंछी और देवते जाके इंद्र दे द्वार हाजिर हो गए। इंद्रा का महाराज दसो कहते भी अमर फल दे, और उहे जी अमर फल दे दो होर, एक ब्राह्मण एक ब्राह्मणी ने दोहां नू छकाउणा है। वो इंद्र कहता गल सुनो, आ बाग है इस हजारां बूटे अमर फल दे, बथेरे अमर फल है पर इहनू जिंदा लगे है। असी तो अकाल पुरख के हुक्म नाल बाग रचता से, अकाल पुरख ने कहा यह जे बूटे लायो असी लाते, इनू लागे जिंदा, इनू उंगली जे हाथ राजा रघु लाऊ तो खुलू रघु वास्ते है अमर फलों का बाग। साडी की पावर है? ब्राह्मण कहते फिर रघु तो तू ही है। रघु कहते वाह फिर तो गल बन गई। वो आता पर एक गल है, खंड ब्रह्मांड बहुत है, कोई रघु होर ना हो। इंद्र कहते जे तू है तां खुलू,
उन्हें हथ लाता जिंदा तलाक दे के टूट गया, गेट खुल गया, हजारे बूटे अमर फलां दे हसी जावे रघु। पंडित जी आ जाओ, बुला लिया, झोली करो, तोड़े झोली च पा दे, होर पा दे, भर गई, पंडित बस ना करे। जब काफी हो गए, राजा रघु कहना पंडित जी किन्ने की चाहिए है, कहने जी थोड़ी मर्जी है। राजा कहना फिर मेरी मर्जी है, तू सारे बाग साम स्वर्ग चक लिया करमंडल। जब लग्या ना संकल्प करन, कहने चंद सूरज भी काले हो गए, ब्रह्मा विष्णु के पैर हिल गए, ब्रह्मा विष्णु शंकर इंद्र डोल गए चारे, और बाग बैकुंठ रघु ना रहे रचन हारे। भाई ब्राह्मण उस धरती च जिदा गर्क होंगे ना, रघु राज दे दान दा बर्बाद किया होया। ओ शब्द सुनो, ब्रह्मा विष्णु शंकर ने श्राफ दे के रघु दा तां धन्नवाद, नारद वर्गे आ गए, फुलां दे हार पैंदे सी, पर ब्राह्मण नूं जिदा उहदे दान ने बर्बाद किया। ओ कविता सुनो, इहो लाए करमंडे नीदा राजा करे बुकारे, संकल्प करा मैं तेनू भागदा, कहिंदा मैनू खुशी अपारा, स्वर्ग लोक दी पंडता ओए पंडता, तुम्हें लुट लाए ऐश बहारा। इत्थे राजा पर जा कूड़ है, कूड़ सब संसार, पावे अमर फला दे बाग ने एदे अंदर बेखर खसार, लखा पीर पैगंबर औलिए हाय औलिए गए पास मार पाओ रसदार। हो जदों चूरी छड़न लग्या, हाय चूरी छड़न लग्या, होके इक चरण दे पारे जेड़े ब्रह्मा विष्णु देवते हाय कोल खड़े सी चारा, होता चारे चरनी तह पे हाय तह पे मुखो भोले जय जय तारा। आगे स्वर्ग लोक जो देवते केरा मच्ची हाहाकार, होता कहीं दे राधे रघु नू तू दिल ते सोच बचार, राज रानिया दालता हो दालता असी किता बाग त्यारा। दे बदले दस की देंगे हो, दे बदले दस की देंगे, आई तू अगे साड़ी हारी जेड़ा जुग बेदा कंबिया ओने दित्ती बदल नुहारा, डामा डोल हो गई पृथ्वी ओए पृथ्वी तौला बैल गया सिर मारा। चंद सूरज काले हो गए ओए बिखेर लाए मोजा मान लाए, पाए पज झागना वे कंगना कच दिया, चंद सूरज काले हो गए केरा मच्ची हाहाकार, कहीं दे नारद पै गया चक्करी, बंदा होगी तुम्बे दी तारा, फुल बरस रहे रघु राज ते हो राज ते लखा पौन देवते हार। ਕੀਤਾ ਸਾਫ ਨਿਖਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਰਾਜ ਦੇ ਹੋ ਰਘੂ ਰਾਜ ਨੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਰਾਜ ਦੇ ਹੋ ਰਘੂ ਰਾਜ ਨੀ, ਕੋਈ ਨਾ ਰਚੋ ਸੰਸਾਰਾ, ਉੱਥੇ ਪੰਡਿਤ ਕੱਢਤਾ ਬਾਗ ਚੋ ਹੋਏ ਬਾਗ ਚ ਰੁਲਾਣ ਤਪਈ ਹਜ਼ਾਰਾ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਰੀਲ ਹੈ, ਰਾਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਵਾਂ ਅਮਰ ਫਲਾਂ ਦੇ ਬਾਗ ਨੇ, ਬਿਨਾਂ ਨਾਮ ਤੋਂ ਇਹ ਵੀ ਵਿਖ ਹੈ, ਵਿਖ ਰੁਸਥਾਰ ਹੈ, ਔਰ ਬ੍ਰਾਹਮਣਤਾ ਦੇ ਨੇ ਗਰਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਦੋਸ਼ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ, ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਬੱਲੂ, ਸ਼ਿਆਮ ਸਿੰਘ ਜਥਾ ਮੰਗਦਾ ਸੰਗਤਾਂ ਤੋਂ ਆ ਗਿਆ, ਬੋਲਦਿਆਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਗਲਤੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਸੇਵਕ ਸਮਝ ਕੇ